नमस्कार, आप देख रहे हैं लखन टॉक को और लखन टॉक पर मैं हूँ राजीव। और आज हम हेल्थ टिप्स में जो बात करने जा रहे हैं वो बात करने जा रहे हैं खर्राटे के बारे में। आप यदि खर्राटा लेते हैं तो खर्राटा से आप कभी परेशान नहीं होते, आपके घर वाले परेशान होते हैं, आपके साथ जो सोते हैं या घर में जो सोते हैं वो परेशान होते हैं। तो इसके लिए हम खर्राटा को कैसे दूर करें, इसके लिए अंग्रेज़ी में कोई मेडिसिन नहीं बनी है। आप जब डॉक्टर के पास जाएंगे तो आपको तमाम तरह की बातें वो बताएगा, लेकिन उससे खर्राटा आपका ठीक नहीं होगा। लेकिन हेम्योपैथी में एक मेडिसिन है और वो मेडिसिन है WL45। एक बार नाम को फिर से सुनिए, WL45 हेम्योपैथी की एक मेडिसिन है जिसका आप इस्तेमाल करेंगे, आप महीने दिन तक इस्तेमाल करेंगे तो इसका फ़ायदा आपको निश्चित तौर पे देखने को मिलेगा। लेने के लिए कुछ नहीं करना है, लेने की बहुत ही आसान विधि है। वो है आपको 15 बूंद WL45 जो है उसको आधे कप पानी में मिला के और खाना खाने से आधे घंटे पहले सुबह दोपहर शाम 3 बार लेना है। यदि आप 3 बार नहीं ले पा रहे हैं, लेने में कठिनाई होगी आपको, तो आप 2 बार भी ले सकते हैं, सुबह और शाम। और आप यकीन मानिए हमारा, यदि आप इसका नियमित रूप से इस्तेमाल करते हैं, लेकिन एक चीज़ का ख्याल रखिएगा कि खाना खाने से पहले लेंगे तो ज़्यादा फ़ायदा करेगा। तो मैं ये कह रहा था कि यदि आप हमारे ऊपर विश्वास करते हैं, मेरा यकीन मानते हैं और इसका इस्तेमाल करते हैं तो आपको निश्चित तौर पे 100% इसका रिज़ल्ट देखने को मिलेगा। हमारा वीडियो यदि आपको पसंद आता है तो हमारे वीडियो को आप लाइक कर दीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए और चैनल लखन टॉक को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद।